देखो, जहां भारत में एक ब्रिज बनने में कई साल लग जाते हैं, वहीं चाइना इतने बड़े बड़े ब्रिज कुछ ही दिनों में तैयार कर देता है। तो आखिर सालों में बनने वाले ब्रिज चाइना में कुछ ही दिनों में कैसे बन जाते हैं, चलिए जानते हैं। दोस्तों, आज के समय में दुनिया के सबसे बड़े, सबसे ऊंचे और सबसे लंबे मॉडर्न ब्रिज चाइना में हैं। भारत में एक ब्रिज बनाने में अक्सर 1 से 2 साल लग जाते हैं, लेकिन चाइना कुछ ही महीनों में एक विशाल ब्रिज बना लेता है। चाइना में ये ब्रिज बड़ी बड़ी मशीनों की मदद से तैयार किए जाते हैं। ब्रिज गर्डर इरेक्शन मशीन एक ऐसी विशाल मशीन है जो अकेले ही हजारों मजदूरों का काम कर सकती है। ये मशीन ब्रिज के 1000 टन वजनी हिस्से को भी आसानी से उठाकर जोड़ सकती है।